6 इयर्स के बेबी तो बना सकते हैं और अपने मम्मा पापा को सरप्राइज कर दे। इसमें गर्म हो रहे हैं, इसमें बहुत सारा कैल्शियम होता है, ये बहुत हेल्दी रेसिपी है। तो आप इसको कढ़ाई में भी बना सकते हैं और आप इसको माइक्रोवेव में बना सकते हैं। कढ़ाई में भी अच्छे बनते हैं ये, और ये माइक्रोवेव में भी अच्छे बनते हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल विराज सुपर किड। आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी रेसिपी शेयर करने वाला हूँ, वो है foxnuts। जो भी 5 इयर्स ओल्ड है वो बना सकते हैं और अपने मम्मा पापा को सरप्राइज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें लेने foxnuts, हम उस पर थोड़ा सा घी डालेंगे। अब इसको हम मिक्स करेंगे। ये हमने कर दिया मिक्स। और अब हम थोड़ा आपके पास ब्लैक पेपर भी है तो आप ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं, आपकी चॉइस है। ये स्प्रिंकल कर रहा हूँ मैं। अब मैं इसको मिक्स कर दूँ। मिक्स इट वेल। माइक्रोवेव गरम कर हम बंद करेंगे। और अब हम अभी इसमें हो रहे हैं, इसमें अभी हो रहे हैं तो इसमें अच्छे बनेंगे। तो मैं आपको दिखाऊंगा, वीडियो में निकालूंगा। अच्छे बनते हैं, खाने में बहुत अच्छे होते हैं और इनमें बहुत कैल्शियम होता है, बहुत हेल्दी होते हैं। तो इसको 3 मिनट्स करना होता है। 3 मिनट्स होता है। 6 इयर्स के बेबी तो बना सकते हैं और अपने मम्मा पापा को सरप्राइज कर सकते हैं। चला थोड़ा ठंडा दे रहा हूँ मैं। पहले जब मैं चला दूँगा तो ये ठंडे हो जाएंगे। और बहुत अच्छी रेसिपी, और इसमें बहुत ज़्यादा, और ये बहुत ही मैं अब इसको मिक्स कर, बहुत हेल्दी है बड़ों के लिए, बच्चों के लिए। वैसे तो हम भी कभी कभी खाते हैं फ्राइडे। हमें भूख लगती है रात को तो हम यही खा लेते हैं, कभी कभी कुछ और भी खा लेते हैं। तो हम इसलिए खाते हैं क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है। अच्छा, मैं आपको क्या करना कि अच्छे बनते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो शेयर
करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो। मेरे चैनल का नाम है विराज सुपर किड। इंस्टाग्राम आईडी है